बढ़िया सबके आपके पास भी एसएस का लैपटॉप है जिसपे कि आपको वॉल्यूम फुल होने के बाद भी आपको साउंड का दिक्कत आ रहा है। आपको मैं आपको प्ले करके दिखा देता हूँ कितना कम साउंड आ रहा है। तो आप लोग ने तो आप लोगों ने सुना कितना कम साउंड आ रहा है। मैं आपको एक ऐसा सेटिंग बताने वाला हूँ जिससे कि आपको स्पीकर 1 से 2 गुना हो जाएगा। 2 गुना क्या 10 गुना हो जाएगा। सबसे पहले तो आपको जाना मेन्यू में, फिर आपको सर्च करना है DTS सर्च करके इसे ओपन कर लेना। फिर आपको यहाँ दिखेगा ग्राफिक इक्वलाइजर, इस पे जाना है। फिर आपको ये सारे जीरो पे दिखेंगे, आपको इसे सारे को फुल कर लेना है। तो मैंने तो फुल कर दिया, इसको सेव कर लेना। सेव करके इसे कट कर लेना। अब मैं आपको प्ले करके दिखाता हूँ कितना साउंड बढ़ चुका है। तो आप लोगों ने सुना कितना साउंड बढ़ चुका है। तो वीडियो को पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक करेगा और चैनल को सब्सक्राइब करेगा इसी तरह के वीडियो पाने के लिए।